आज है 18 सितंबर 2019 और समय है 6:30 PM। अभी ये वीडियो मैं स्पेशली इसलिए बना रहा हूँ, पहले आपको दिखा दूँ मैं ये पूरा ग्राउंड। ये यहाँ से जाके ऐसे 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 यहाँ से और आगे। अभी तक मैंने इसके 3 चक्कर लगाए हैं, ऐसे ऐसे धीरे धीरे दौड़ते हुए। और आज अगर पॉसिबल हुआ तो इसके 20 राउंड लगाने हैं, तो मैं लंबी वीडियो ज़्यादा हो जाएगी तो मैं आपको चक्कर गिनवाता रहूँगा। अभी तक जो मैं 3 चक्कर लगा चुका हूँ, तो हम वापस काउंटिंग करते हुए चलेंगे। 3 चक्कर लगा कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि 17 हो चुके हैं। अब ये 16 यानी कि 16वां चक्कर है। हम पीछे जाएंगे 15, 14, 13, 12, 11 ऐसे। तो मैं वीडियो को रोक रहा हूँ, आपको गिनवाता रहूँगा। थोड़ा सा आप भी देख लीजिए, ऐसे धीरे धीरे। देखिए, तो मैं अभी वीडियो को रोक रहा हूँ, ठीक है। वीडियो बनाते बनाते पॉसिबल नहीं है मैं चक्कर मार पाऊँगा। अब ये घूम रहे हैं। अभी मैं पहुंच गया हूं स्टार्टिंग पॉइंट पे। हमने यहां से स्टार्ट किया था दौड़ना, वहां से घूम के आए, फिर यहां पे आ गए, ठीक है। इसके ये करीबन 1 किला होता है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा है। यहाँ तक 1 किला है, आधा किला और, यानी कि 400, 200, 600 मीटर के करीब आप मान सकते हो शायद, पूरा एक राउंड। जहाँ तक मुझे मेजरमेंट है, जो मुझे पता है वो बता रहा हूँ मैं, हो सकता है गलत भी हूँ। तो 4 चक्कर कंप्लीट हो चुके हैं। अब मुझे फ़ोन रखना पड़ेगा, क्योंकि हाथ में लेके भाग रहे ना, तो थोड़ा सा पेट में दर्द होने का ख़तरा बना रहता है। तो अभी 15वां चक्कर स्टार्ट हो गया है। 4 लगा लिए, 20, 19, 18, 16, अभी 15वां है। अब मैंने 1 चक्कर और लगा दिया है, यानी कि 5 कंप्लीट हो गए हैं। तो आपको बताना चाहूँगा, एक अपने साथ में पानी की बोतल रखें, क्योंकि थोड़ी थोड़ी देर में ना आपको पानी की प्यास लगेगी। तो ज़्यादा पानी ना पिएं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, 1 या 2 घूंट पानी पिए, फिर दौड़ना स्टार्ट कर दें। ऐसे करते रहें। अब अंधेरा होने वाला है, इसलिए मुझे ये राउंड चक्कर काटना है। फिर यहाँ मच्छर होने की संभावना है, तो थोड़ा सा मुझे जल्दी करना होगा, ठीक है। अब एक और हो गया। अब जो चलेगा नेक्स्ट 20 हो गया, 18, 19 हो गया, 18 हो गया, 16 हो गया, 15 हो गया। अब 14वां चक्कर होगा। अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, फ़ोन को वापस रख रहा हूँ। अब 14वां भी हो गया है। अब रोशनी आप देख लीजिए, रोशनी ख़त्म होती जा रही है। ज़्यादा लंबी वीडियो होती चली जाएगी, फिर से अब यूट्यूब पे भी अपलोड करना है, इसलिए मैं फिर रोक रहा हूँ इसको। लो देखने वालों, जो भी देख रहा है, ओह, अभी थोड़ी देर के लिए रेस्ट करेंगे। वैसे करना नहीं था रेस्ट, लेकिन थोड़ा सा सांस उतर जाए। अभी हो गए हैं 14, ठीक है। इसके अंदर इसके अंदर चने हैं। मैं अभी आपको दिखा नहीं सकता, क्योंकि टाइम होगा, फिर मच्छर बढ़ते चले जाएंगे। तो ये निशान देख सकते हैं आप। तो अभी दोबारा भागना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि अंधेरा होने वाला ना,
अब ये 13वां स्टार्ट हो गया चक्कर। ऐसे घटते जाएंगे। माइंड को रिवर्स मोड में डालेंगे आप तो आप कर पाएंगे, आप भी कर पाएंगे ऐसे। अब मुझे रुकना पड़ेगा क्योंकि कैमरा हाथ में पकड़ रखा है मैंने, तो गिरने का भी डर है। तो ये वीडियो मैं आपको इंस्पायर करने के लिए ही बना रहा हूँ मैं। ये आप निशान देख सकते होंगे। ऐसा नहीं है कि मैं हर बार रुक रहा हूँ, ये तो अब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ इसलिए। वैसे 5 मिनट 40 सेकंड की होगी है, मुझे 7 या 8 मिनट में ये इसको क्लोज़ करना है, तो मैं स्टॉप कर रहा हूँ वीडियो को अभी। मैं दूसरे सिरे पे आ चुका हूँ। वो जहाँ स्टार्टिंग पॉइंट है वो आपको देख रहे हैं सामने, वो है। ऐसे राउंड घूम के आना है, ऐसे चलना, फिर ऐसे। आपसे एक मैं बात शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि वो चलते चलते नहीं हो पाएगी, फ़ोन गिर जाएगा। कि आप अपना गुरु खुद को मानिए कि कल मैंने इतने चक्कर किसी चीज़ के काटे थे, आज का मेरे लिए क्या टारगेट है। अपना टारगेट खुद सेट कीजिए और फिर उस पर जुट जाइए। हारोगे अपने आप से ही, जीतोगे अपने आप से ही। अगर आप जीत गए तो आपका मनोबल इतना ज़बरदस्त हो जाएगा कि आप यकीन नहीं कर पाओगे। सबसे बड़ी गुरु आपके अंदर बैठा है। जिस दिन आपने किसी चीज़ का निश्चय कर लिया, बस आप पार हो। तो मैं आपको शूट करने के लिए ही वीडियो को मैं धीरे धीरे चल रहा था, नहीं तो मुझे प्रैक्टिस करनी थी। ठीक है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे, मैं रुक गया। तो मैं अभी यहाँ पे फिर दोबारा रख रहा हूँ फ़ोन को यहाँ पे। अब अंधेरा होता जा रहा है, मच्छर बहुत बढ़ गए हैं, इसलिए मुझे थोड़ा सा वीडियो को, फ़ोन को रख के अपना कंप्लीट करना पड़ेगा टारगेट। उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। अब 13वां स्टार्ट हो गया है चक्कर, तो अभी मैं रोक रहा हूँ। फ़ोन की अभी फ्लैश लाइट नहीं जल रही, इसके अंदर मैं चने लेके आया हूँ घर से। कुत्ता है वो इसके ऊपर नज़र रखे हुए है, शायद इसको कुछ करना दे, कर देगा, कोई बात नहीं। तो मैं अब रोक रहा हूँ वीडियो को, सॉरी। अब 13वां भी कंप्लीट हो गया है, बिल्कुल अंधेरा हो गया है। अब शेष बचे हैं 12 चक्कर और लगाने हैं अभी। हम मच्छर बहुत हो गए हैं, लेकिन टारगेट तो पूरा करना ही है। तो 8 चक्कर कंप्लीट हो चुके हैं। 1-2 चक्कर ऊपर नीचे भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपना टारगेट अपनी आत्मा से पूरा कीजिए। एक और चक्कर कंप्लीट, अब नेक्स्ट चक्कर। एक मैं बात आपको बताना चाहता हूँ जो मुझे अभी याद आई थी, कि अगर आपके पेट में रनिंग करते हुए ऐसे दर्द होने लगे, तो आप देख नहीं पा रहे होंगे, अभी हाथ है, दिख नहीं रहा है, शायद दिख जाए, हाथ है। तो इसको अंगूठे को ऐसे करके बीच में ऐसे दबा लीजिए, बीच में अंगूठे को ऐसे बीच में रख के, उंगलियों को ऐसे, नीचे मच्छर भी हो गए, काट रहे हैं, तो ऐसे करके फिर भागना तो स्टार्ट कर दीजिए। ठीक है, तो अभी फिर मैं वीडियो को रोक रहा हूँ, सॉरी। आप गिनते रहिए। नेक्स्ट चक्कर आ गया है, नेक्स्ट चक्कर आ गया है। वीडियो लंबी होती जा रही है, 9 मिनट 6 सेकंड की हो गई है। नेक्स्ट राउंड